नमस्कार दोस्तों। आपने छोटा राजन का नाम तो कई बार सुना होगा, लेकिन ये नाम उसे मिला कैसे? जैसे मुंबई अंडरवर्ल्ड के अंदर छोटा राजन था, वैसे ही एक बड़ा राजन भी था। एक ऐसा गैंगस्टर जो कभी भी क्राइम की दुनिया में आना ही नहीं चाहता था। एक ऐसा इंसान जो अपने प्यार के लिए गुनाह के रास्ते पर चल पड़ा, लेकिन क्या वो प्यार उसे मिल पाया? आइए देखते हैं कहानी ऐसे इंसान की जिसका बहुत बड़ा हाथ है दाऊद और छोटा राजन को बड़ा बनाने में। राजन नायर की कहानी 2 पार्ट्स में डिवाइड की गई है। ये वीडियो उस स्टोरी का पहला पार्ट है। 70 के दशक में एक यंग मलयाली लड़का केरल से मुंबई आता है। इस लड़के का नाम था राजन नायर। घर की खराब हालत से तंग आकर वो मुंबई आया था ताकि यहाँ आकर कुछ अच्छे पैसे कमा सके और अपने परिवार को सपोर्ट कर सके। राजन नायर के खानदान में क्राइम की बैकग्राउंड दूर दूर तक नहीं थी। खुद राजन नायर ने भी उसके लाइफ के अंदर कभी भी कोई भी क्राइम नहीं किया हुआ था। मुंबई के नजदीक थाने में एक कंपनी थी, हिंदुस्तान अपैरल नाम की। उस कंपनी में राजन को टेलर का जॉब मिल गया था। दिन के 14 घंटे राजन काम करता और इतनी मेहनत करने के बाद भी उसे दिन का महज 30 रुपया मिलता था। उसने इस कंपनी में 5 साल तक ईमानदारी से काम किया। तनख्वाह बढ़ नहीं रही थी। राजन को अब समझ आ गया था कि अगर वो ऐसे ही जिंदगी भर भी काम करेगा तब भी वो मुंबई के अंदर अपना खुद का घर तक नहीं ले पाएगा। जिंदगी कट रही थी और ऐसे में राजन की नजर एक लड़की पर पड़ी। काम खत्म होने के बाद जब राजन ऑफिस से घर निकल रहा होता था तो उसी वक्त वो लड़की भी किसी और ऑफिस से निकलकर अपने घर जा रही होती थी। दोनों एक दूसरे को रोज देखते थे। मुलाकात हुई, बात हुई और धीरे धीरे दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। इस लड़की की माली हालत कुछ खास नहीं थी, लेकिन उसके सपने बड़े थे। उसको कोई ऐसा चाहिए था जो उसे महंगे महंगे गिफ्ट लाकर दे, साड़ियां लाकर दे और वो ऐशो आराम की जिंदगी जी सके। ये बात जब राजन को पता चली तब वो निराश हो गया। राजन उस लड़की के प्यार में इतना खो चुका था कि वो उस लड़की के लिए कुछ भी कर सकता था। ऐसे में उस लड़की का बर्थडे नजदीक आ रहा था। राजन की सैलरी आने में तो अभी बहुत वक्त था। उसके पास उसकी गर्लफ्रेंड को बर्थडे गिफ्ट देने के पैसे नहीं थे और अब राजन का पेशेंस खत्म हो चुका था। उसी दिन रात को वो अपने ऑफिस पहुंचा और उसके ऑफिस के अंदर रखी हुई एक मेव कीमती चीज उसने चुरा ली। वो चीज थी टाइपराइटर। टाइपराइटर लेकर वो चोर बाजार पहुंचा और उसने टाइपराइटर चोर बाजार में 200 रुपए में बेच दिया। 200 रुपए एक साथ राजन के हाथ में आए थे। राजन की आंखें बड़ी हो गई। इन 200 रुपयों से राजन ने अपनी गर्लफ्रेंड के लिए एक साड़ी खरीदी और उसका बर्थडे मनाया। बर्थडे का सेलिब्रेशन तो खत्म हो चुका था, लेकिन अब राजन को इजी मनी दिखाई दे रहा था। 14 घंटे काम करने पर मिलता था 30 रुपए और 14 मिनट की चोरी करने पर मिलता था 200 रुपए। तो अब टाइपराइटर चोरी करना राजन का साइड बिजनेस बन चुका था। हर हफ्ते किसी ना किसी ऑफिस में जाकर राजन टाइपराइटर चुराता था और चोर बाजार में लाकर बेचता था। हर हफ्ते 2 टाइपराइटर चुरा के बेचना और उससे 400 रुपया कमाना हर हफ्ते, ये अब राजन का टारगेट बन चुका था। अब हर हफ्ते राजन अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट देने लगा। अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट्स के अंदर डिनर डेट्स होने लगी। ये सब कुछ देखकर राजन की गर्लफ्रेंड भी बहुत खुश हो चुकी थी। यह सिलसिला कुछ महीने चला, लेकिन एक दिन चोर बाजार में पुलिस आ गई। हालांकि पुलिस किसी दूसरे केस के सिलसिले में वहां पहुंची थी, लेकिन पुलिस के खबरी ने राजन की टिप दे दी। अगली बार जब राजन 2 टाइपराइटर लेकर चोर बाजार पहुंचा तब पुलिस उसका इंतजार कर रही थी। भोईवाड़ा पुलिस स्टेशन के पुलिस ऑफिसर्स ने राजन को अरेस्ट कर लिया। कोर्ट ने राजन को 3 साल की जेल की सजा सुनाई। जेल में राजन की जिंदगी बदल गई। क्रिमिनल्स के साथ रहकर उसने अपराध की दुनिया के सारे पैतरे सीख लिए। एक बात की राजन को खुशी थी
कि उसकी गर्लफ्रेंड उसे मिलने जेल में भी आया करती थी। जेल में राजन की मुलाकात वरदराजन मुदलियार के आदमियों से हुई। वरदराजन, जिसे सब लोग वरदा भाई के नाम से जानते थे, वो उस जमाने के कुछ बड़े गैंगस्टर्स में गिना जाता था। जेल से निकलने के बाद राजन ने ईमानदारी की जिंदगी को गुड बाय बोल दिया और क्रिमिनल लाइफ की शुरुआत कर दी और उसने अपनी एक गैंग बनानी शुरू कर दी। कुछ ही महीनों में उसकी गैंग बनकर तैयार हो गई। राजन ने उस गैंग का नाम रखा गोल्डन गैंग। मुंबई के पूर्वी हिस्सों में घाटकोपर, मानखुर्द, भांडुप, कुर्ला, विक्रोली, चेंबूर और आसपास के इलाकों में राजन अपना गैंग चलाने लगा। शुरुआती दिनों में गोल्डन गैंग के लोग वहां के लोकल दुकानदारों से, टैक्सी वालों से, रिक्शा वालों से हफ्ता वसूली करते थे। जैसे जैसे पैसे आने लगे वैसे वैसे गैंग बड़ा होता गया। धीरे धीरे बिल्डर्स को धमकाना, बिजनेसमैन से प्रोटेक्शन मनी लेना, जगह खाली करवाना, ये सारे काम भी गोल्डन गैंग के लोगों ने करना शुरू कर दिया था। ऐसे में एक घटना हुई। चेंबूर के सहकार सिनेमा पर एक लड़का और उसके दोस्त मूवी टिकट्स की ब्लैक सेलिंग करते थे। राजन को यह बात पता थी, लेकिन वो उन लड़कों को निकम्मा मानता था और ज्यादा ध्यान नहीं देता था। एक दिन सहकार सिनेमा पर पुलिस की रेड पड़ी और पुलिस उन ब्लैक में टिकट बेचने वाले लड़कों को पकड़ने लगी, डंडे से मारने लगी। सारे लड़के डर गए थे, डर के मारे पुलिस से दूर भाग रहे थे, लेकिन उनमें से एक लड़का बिल्कुल भी नहीं डरा। उल्टा उसने पुलिस वाले के हाथ के अंदर से लाठी छीन ली और वो पुलिस वालों को मारने लगा। कोई भी गुनहगार पुलिस को देखकर भाग जाता है या फिर दया की भीख मांगता है, लेकिन ऐसा कोई व्यक्ति जो पुलिस को ही भगाता हो, ऐसी बात पहली बार उस वक्त लोगों ने देखी थी। उस लड़के का नाम था राजन निकालजे। यही लड़का आगे जाके छोटा राजन बना। लेकिन इस वीडियो के अंदर राजन नायर यानी कि बड़ा राजन के स्टोरी पर फोकस करते हैं। छोटा राजन की स्टोरी किसी और वीडियो में बताएंगे। सहकार सिनेमा पे जो वारदात हुई उसकी गूंज घाटकोपर, विक्रोली के लोकल अंडरवर्ल्ड में सभी जगह पे पहुंच चुकी थी। ये बात जब राजन नायर ने सुनी तब उसने राजन निकालजे को मिलने के लिए बुलाया। राजन निकालजे का बेखौफ अंदाज और कुछ बड़ा करने की भूख राजन नायर को पसंद आई और इसीलिए राजन निकालजे को राजन नायर ने गोल्डन गैंग के अंदर शामिल कर लिया। समस्या ये थी कि राजन निकालजे और राजन नायर दो दो राजन गोल्डन गैंग में थे। इसीलिए अब जो बॉस था राजन नायर, उसका नाम रखा गया बड़ा राजन और जो राजन निकालजे था उसका नाम रखा गया छोटा राजन। बड़ा राजन का गोल्डन गैंग अब बड़ा हो रहा था। अब उसे बड़ा हाथ मारने की चाहत थी, लेकिन बड़ा हाथ जैसे कि गोल्ड की स्मगलिंग या बिल्डर्स या कॉरपोरेट से हफ्ता वसूली, इन सब चीजों के लिए उसे एक होशियार और पढ़े लिखे लोगों की जरूरत थी। ऐसा कोई आदमी जो वाइट कॉलर दिखे, सोफिस्टिकेटेड दिखे, फ्लुएंट हिंदी और इंग्लिश बोलता हो और क्राइम को प्लान करने में भी होशियार हो। और ऐसे में बड़े राजन की नजर पड़ी अब्दुल कुंजू पर। अब्दुल कुंजू ने जस्ट अपना स्कूलिंग खत्म किया था अंजुम इस्लाम हाई स्कूल से और अब वो अगली पढ़ाई की तैयारी कर रहा था। अपने स्कूल का वो टॉपर था। दिखने में हैंडसम, मीठी जुबान और शार्प दिमाग। राजन अन्ना ने अब्दुल कुंजू को मिलने बुलाया और उसे अपने गैंग में शामिल कर लिया। उस वक्त तक मुंबई के पूर्वी इलाकों में राजन अन्ना का नाम बहुत बड़ा हो चुका था। अब्दुल कुंजू के सर पर अब राजन अन्ना का हाथ था और इसीलिए अब आगे की पढ़ाई करने में अब्दुल कुंजू को कोई इंटरेस्ट नहीं था। बहुत ही कम समय में अब्दुल कुंजू राजन अन्ना के बहुत नजदीक आ चुका था। उसका शार्प दिमाग और उसकी प्लानिंग की वजह से गैंग को बहुत फायदा हो रहा था। अब्दुल कुंजू को यह बात समझ आ रही थी कि उसके जितना तेज बाकी कोई है ही नहीं गैंग के अंदर। उसने रेगुलर बिजनेसेस के अलावा गोल्ड की स्मगलिंग और ड्रग्स का बिजनेस भी शुरू कर दिया था। उसने अपने भरोसे के कुछ लोगों का एक ग्रुप भी बना लिया था।
राजन अन्ना को यानी कि बड़ा राजन को यह सब कुछ दिख रहा था, लेकिन अब्दुल कुंजू से गैंग को होने वाले फायदे के सामने यह सारी चीजें उसे छोटी लग रही थी। गोल्डन गैंग के लड़के, सारे लड़के जहां इकट्ठा होते थे, बातचीत करते थे, वहां पे राजन नायर की गर्लफ्रेंड भी आया करती थी। अब्दुल कुंजू के बारे में जो बातचीत हो रही थी वो भी सुना करती थी। उसकी तरक्की, उसका सोफिस्टिकेटेड दिखना, बोलना, ये सारी चीजें राजन नायर की गर्लफ्रेंड को धीरे धीरे पसंद आने लगा। राजन नायर की गर्लफ्रेंड का और अब्दुल कुंजू का धीरे धीरे मिलना जुलना बढ़ने लगा। धीरे धीरे वो दोनों एक दूसरे को पसंद भी करने लगे, लेकिन ये बात राजन नायर को पता नहीं थी। कुछ ही महीनों के अंदर अब्दुल कुंजू ने अपना अलग से गैंग शुरू कर दिया। अब जो बिजनेसेस में अब्दुल कुंजू काम करता था, उन बिजनेसेस से पैसा गोल्डन गैंग के अंदर आना बंद हो चुका था। यह सब देखकर राजन नायर बौखला गया था। उसने अब्दुल कुंजू को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मान लिया था और अब दोनों गुटों के अंदर गैंग वॉर शुरू हो चुकी थी। और ऐसे में ही एक बहुत बड़ी खबर आई। राजन नायर को पता चला कि उसकी लॉन्ग टाइम गर्लफ्रेंड ने अब्दुल कुंजू के साथ शादी कर ली है। ये बात सुनकर राजन नायर टूट गया। जिस लड़की को खुश करने के लिए उसने, राजन नायर ने, क्राइम की दुनिया में पैर रखा था, वही लड़की आज उसे छोड़कर चली गई थी। उतना ही नहीं तो उसके दुश्मन को जा मिली थी। इतनी बड़ी चोट खाने के बाद राजन नायर का अगला कदम क्या था? दोनों के गैंग वॉर के अंदर, राजन नायर की गैंग और अब्दुल कुंजू की गैंग के गैंग वॉर के अंदर आखिर कौन जीता? और इन सब से दाऊद इब्राहिम का क्या कनेक्शन था? यह सारी चीजें हम जानेंगे इसी स्टोरी के अगले पार्ट के अंदर। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगला पार्ट जब अपलोड होगा उसका तुरंत अगर आपको नोटिफिकेशन अगर आना है तो आपको बेल आइकॉन प्रेस करना भूलना नहीं है। वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।